हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल रेमेडी होम। आज मैं आपके साथ ऐसी रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो कि बहुत ही सिंपल है और उस रेमेडी के इस्तेमाल से आपके हेयर जो हैं वो स्ट्रॉन्ग होंगे, शाइनी होंगे और उनकी डलनेस और ड्राइनेस ख़त्म हो जाएगी। जी, बहुत सिंपल रेमेडी है और इसके इंग्रेडिएंट्स भी बहुत सिंपल हैं। इसके लिए आपको चाहिए शैम्पू, कोई भी शैम्पू जो आप रेगुलर यूज़ कर रहे हैं वो शैम्पू आप ले लें। दूसरा आपको चाहिए विनीगर, जी, सिरका, कोई भी विनीगर आप ले लें, एप्पल विनीगर ले लें या वाइट सिरका, कोई भी आप यूज कर सकते हैं। इसे बनाना बहुत आसान है। इसके लिए आपको चाहिए, आप एक बाउल लें, उसमें 2 स्पून विनीगर ऐड करें। और जितना आपको शैम्पू चाहिए होता है अपने बालों के लिए वो आप ऐड करें। इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करें। जब तक मैं इन्हें मिक्स कर रही हूँ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि हर न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। आप कमेंट में मुझसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं आपके हर क्वेश्चन का आंसर करूंगी। जब तक ये मिक्स हो रहा है मैं आपके साथ शेयर करती चलूं कि विनीगर आपके बालों की डेड स्किन को जो है वो रिमूव करेगा और आपकी बालों को स्ट्रॉन्ग बनाएगा और हेल्दी बनाएगा और ग्रो भी इंक्रीज होगी। अब आप इस मिक्सर के साथ अपने हेयर्स को वॉश करें, रूट्स पे भी लगाएं। जब आप इस मिक्सर के साथ अपने हेयर्स को वॉश करेंगे तो आपके हेयर्स को किसी भी किस्म के कंडीशनर की कोई ज़रूरत नहीं रहेगी और आपके बाल नेचुरली शाइन करने लगेंगे। आई होप यू लाइक दिस वीडियो। Thanks for watching. Bye bye.